इसको मैंने इसका वो जो नाम है जो है Now start is blogging. बताओ। ये समाज में सारे लोग 4 लोग बैठे हैं, इनके साथ बात करनी है नहीं करनी? कहने का वीडियो डाली है, 500 लोगों ने देख लिया। कौन देख यार रहा है? पसीने तो बात वैसे वो कैसे चल रहा करेंगे सही नहीं हो रहा। ये पहले पसीने ही पोंछ लेने दीदी। आप? टर्न है ना राइट? हाँ इस लाल बत्ती से मतलब सोच छतरी बहुत लगी है। पकड़ के बैठो सर। ये तो मैं आँख बंद कर लेता हूँ फिर ऐसे करूँ कि मुंह दिखाने लायक नहीं रही है। खराब नहीं है, बस ऐसे ही लोग चाहते नहीं हो अपना चेहरा दिखाओ। भाई जेवा अभी बुरा बहुत पता जल्दी है? मानती है ये चीजें अंदर क्यों सारे काम है अच्छा। वो शिव अच्छा जेवा अभी को बुरी बहुत जल्दी लग जाती है। तो पता है तो देख ले हामी तो नहीं भरी इन्होंने ना धोके भी नहीं ना बोल के बोलना छोड़ देती है। सीधे सीधे चल सीधे चल पूरा। बिल्कुल सीधे चल बिल्कुल। अभी बताऊंगा बिल्कुल यहाँ पुश्ते पे ना पुश्ते के बाद मतलब पुश्ते यार खत्म हो जाएंगे अब। मुझे क्या पता कौन सा पुश्ता है। हाँ ये भी सही बात है तो सीधे चल। फ्लेवर आएगा वहाँ से लेफ्ट लेना। अरे क्या बात है मेरी जान जे हुई तुम्हें कैसे पता? 6 साल हो गए मुझे यहाँ रहते हुए। 6 साल था वो। तो मैं वहाँ की ससुराल पे खड़ी करवा दूँ उसकी पे सद्दाम की पे नईम की पे। ऐसे बना रही यार, तुम लोग कट यार कर हो गया ना बस करो आवाज आ रही होगी वाली। हाँ? वो वाला ना हाँ? से पहले रास्ता जो हाँ? है तो चढ़ने वाला है। रख दो फोन। वहाँ बाहर से आगे वाले वो लेफ्ट कट दिखा रहा है और 1 किलोमीटर दिखा रहा है। माया से हाँ माया से आ गई। के पीछे से घुस रहे एक बार मैं ये नईम के ऑफिस के लिए आए थे सही हमें हो। आ गया यहाँ तक बहुत पेट्रोल पंप भी नहीं है। क्या कह रहे 4 आदमी फिर हो गए अब 3 बार आएंगे। तेरी बिल्डिंग के नीचे खड़ा हूँ बिल्कुल। हाँ बिल्कुल इस टाइम आपके नीचे। अब चुप कर रहे हो, रेड लाइट है, आ जाओ। यार इसमें आवाज रिकॉर्ड हो रही है। भैया को बहुत परेशान करा है तुमने, बेचारे कितने देर से क्या भैया इंतजार कर रहे हैं। मेरे तो भैया है मेरे भैया परेशान होंगे तुम्हारे होते तो हो जाते। जगह तो मिल सकता है अपनी अपनी। चलो चल ताऊ जी के पास चल। जाते हैं वहाँ पे। चालन कर रहे हैं आज हम जब गए थे तब भी हो रहा। अच्छा वो स्टिकर का हाँ स्टिकर डेली 10 किलोमीटर करीब पेट्रोल से चला दिया करो। मानती नहीं है कहीं। लेफ्ट मेरा वाला लेफ्ट, इसका लेफ्ट तो बड़ा खतरनाक है। फिर लेफ्ट हाँ तभी तो सर्विस कैसा हो रहा है। भैया लेकिन पैसे तो इससे
ऐसा नहीं ऐसे नहीं ऐसे। भाई साहब ऐसा लग रहा था मैंने कभी गाड़ी नहीं चलाई लाइफ में, पहली बार स्टीयरिंग पकड़ा है। और ये सोचो जिनको नहीं आती वो भी ज्ञान दे रहे हैं। मेरा कोई बिल्कुल दूर तक रहा नहीं। सुबह देखने जाता है यार, बढ़िया मंदिर है। अजान क्यूटी भाई। ये चौक भाई, ये टूटू भाई, ये टूटी भाई। ओ भाई ये है शिवा ढाबा। कहाँ गए वो लोग? पापा का मुझे क्या पता, आ रहे हैं टॉयलेट में। हाँ शिफ्ट चार्ज। कैसा लग रहा है आपको? आप नानी के घर जा रहे हो, बताओ। मेरे को तो एक बार भी अच्छा नहीं लग रहा, जब पापा जा रहे हैं ना तो अच्छा लग रहा है। अच्छा, नानी के घर जा रहे हो तो आप कितने दिन बाद आओगे नानी के घर से? तो ये एक हफ्ते बाद? यहाँ ये लोग सब खा रहे हैं और देखो ये मेरी देखो पंच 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 पंच। मैं सोच रही हूँ कि इस दुपट्टे को लाकर और इसकी बेल जो है ये वाली बेल लगाऊंगी। यहाँ पे आ देखो जाओ। देखो आप दुपट्टा बिल्कुल भी मैच चले आओ, नहीं तो हमको दे देते। चलो देखो चला रहे। कहाँ जा रहे हैं? कहाँ जा रहे हैं? चलो भाई चलो। चलो बैठ जाएं। ये साईं बाबा साईं ढाबा था, तो यहाँ से आप देख रहे होंगे, यहाँ साईं लिख रहा है, यहाँ से यहाँ से तो नहीं दिख रहा लेकिन यहाँ दिख रहा है। और हमने अभी पी चाय और अभी हो रही है रात का टाइम हो रहा है 8 साढ़े 7। देखो घड़ी दिख रही है वहाँ से, अभी आपको 7:45 का टाइम दिख रहा होगा। और अभी हम पहुँच जाएंगे घर पर। अभी हम यहाँ से पहुँचने में पूरा 1 घंटा लगेगा। चलो फटाफट चलते हैं।